अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय टी फ्री चैनल। फ्रेंड कैसे हैं? उम्मीद है इंशाल्लाह सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स आज मैं आप भाइयों के लिए बहुत ही स्पेशल किस्म की एप्लीकेशन लेकर आया हूं जिसमें आप अपने नाम का रिंगटोन बना सकते हैं, अपनी आवाज़ में रिंगटोन बना सकते हैं। अगर आपके पास कोई म्यूज़िक पड़ा है ड्राई सेट में, उसको कट करके उसका म्यूज़िक रिंगटोन बना सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ, लेकिन उससे पहले आप भाइयों से एक रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और साथ में बेल के बटन को भी क्लिक कीजिएगा। उससे आपको फ़ायदा ये होगा कि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी के साथ पहुंचेगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा। तो चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। सबसे पहले आप अपने मोबाइल में प्ले स्टोर पे जाएंगे। प्ले स्टोर पे जाने के बाद सर्च बार में माय नेम रिंगटोन सर्च करेंगे। माय नेम रिंगटोन मेकर सर्च करने के बाद आपने ये जो मैं आपको निशान लगा के दे देता हूँ, ये इस वाले एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक कर देना है। इस एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करने के बाद मैंने पहले से इंस्टॉल करके रखा हुआ है, आपने इंस्टॉल करना है। असल में बहुत सारी रिंगटोन की इसमें एप्लीकेशन पड़ी हुई है, लेकिन ये सबसे बेस्ट है, बहुत बेहतरीन एप्लीकेशन है। मैंने ख़ुद इसको ट्राई किया हुआ है। ये माशाल्लाह से इसकी 4.9 रेटिंग है। 100+ के लोगों ने इसे इंस्टॉल किया हुआ है और बहुत आसान तरीके के साथ आप इसमें अपने नाम का रिंगटोन बना सकते हैं। तो चलें इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद ऊपर ऑप्शन क्रिएट रिंगटोन का लिखा हुआ है, आपने क्रिएट रिंगटोन पे क्लिक कर देना है। क्रिएट रिंगटोन पे क्लिक करने के बाद क्रिएट टोन के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप टाइप करें जो भी आपने रिंगटोन बनाना हो, आप ख़ुद बना सकते हैं। जैसा कि मैं लिखता हूँ, आसिफ आलम प्लीज़ पिक अप द कॉल, समवन इज़ कॉलिंग यू। तो अब देखते हैं प्ले करके। Asif Alam, please pick up the call. Someone is calling you. Asif Alam, please pick up the call. Someone is calling you. तो फ्रेंड आप देख सकते हैं कि ये मैंने अभी इसमें टाइप किया है, तो ये मेरा रिंगटोन, अगर मैं इसे सेव करना चाहूँ तो सेव कर सकता हूँ। इसमें ये सेव का ऑप्शन ये वाला दिया हुआ है, आप इसे क्लिक करके इसे सेव कर सकते हैं। तो जैसे मैं इसे सेव कर लेता हूँ, मिसाल के तौर पे किसी भी नाम से, आलम के नाम से मैंने सेव कर दिया। इसके साथ में सेव रिंगटोन का ऑप्शन है, तो आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद मैंने आलम के नाम से इसे सेव किया था, चेक करते हैं। यह आपको ऑप्शन दे रहा है कि प्ले करना है, सेट इज़ रिंगटोन सेट करना है। तो मैं इसे प्ले करके देखता हूँ। फ़िलहाल मैं रिंगटोन पे सेट नहीं करता। Asif Alam, please pick up the call. Someone is calling you. तो फ्रेंड आप देख सकते हैं कितनी मज़ेदार एप्लीकेशन है। आप इसमें आसानी के साथ अपना रिंगटोन बना सकते हैं। अगर अपनी आवाज़ में रिंगटोन बनाना चाहते हैं तो ये नीचे दो ऑप्शन है, एक रिकॉर्ड वॉइस और सेव रिकॉर्डिंग। आप अपने आवाज़ में रिंगटोन बना सकते हैं। जैसे कि मैं ट्राई करके आपको बताता हूँ। रिकॉर्ड वॉइस में जाने के बाद माइक के ऊपर क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड मैंने अभी एक दो सेंटेंस बोले हैं अपनी आवाज़ में, आपको मैं प्ले करके दिखाता हूँ। तो ये सेव रिकॉर्डिंग में चले जाएंगे हम। सेव रिकॉर्डिंग के बाद प्ले करके देखते हैं इसे। आसिफ आलम प्लीज़ कॉल आ रही है आपके पास, आप कॉल उठाएं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं कि ये आप अपनी आवाज़ में भी इसका रिंगटोन बना सकते हैं। कोई म्यूज़िक चला लें, साथ में अपनी वॉइस रिकॉर्ड कर लें, तो उस बहुत बेहतरीन किस्म का आपका मतलब रिंगटोन बनेगा। तो फ्रेंड्स अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।